डेटा फिक्सर डेटा रिकवरी में आप सभी का स्वागत है। आज फिर से एक फोटोग्राफर भाई की सिस्टम पे रैंसमवेयर अटैक हुआ था। उसने हमारा ईमेल पे संपर्क किया, हमने उसकी सारी फाइलों को सही कर दिया है। अगर आपकी भी ऐसी कोई फाइल है जिस पे रैंसमवेयर अटैक हुआ है, या फिर आपके हार्ड ड्राइव, पेन ड्राइव, मेमोरी कार्ड जैसे डिवाइस में से आप डेटा रिकवर करवाना चाहते हो, तो आप हमारा संपर्क कर सकते हैं।